वेलकम बैक। मैं प्रीति एज ए यूट्यूबर क्रिएटर एंड मोटिवेशन स्पीकर मैं आपका हार्दिक स्वागत करती हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल बीपीएम मेंटर्स पर। सो फ्रेंड्स, वंस अगेन वॉच एंड लर्न यूट्यूब विद बीपीएम मेंटर्स। Corona epidemic is causing a lot of outrage nowadays. There is a pandemic of epidemic all over the world. Millions of people have lost their lives due to coronavirus. Millions of people are infected. In India, this case is increasing very fast. दोस्तों, इस टाइम हॉस्पिटल में बेड और दवाई की कमी के बीच में वेंटिलेटर की कमी की खबर भी आने लगी है। कोविड के अलावा आप लोग सबसे ज़्यादा वेंटिलेटर के बारे में सुन रहे हैं और शायद ही इससे पहले इतना सुना होगा जितना कि अब सुन रहे हैं। कोविड के इस दौर में बच्चा यह समझने लगा है कि वेंटिलेटर होता क्या है और यह किस तरीके से कोविड पेशेंट की जान बचाता है। तो इस लाइफ सेविंग डिवाइस ने पूरी दुनिया में बहुत से कोविड पेशेंट की जान बचाई है। कोविड के इस दौर में सबसे ज़्यादा डिमांड वेंटिलेटर की हो रही है। ड्यू टू कोरोना वायरस इन्फेक्शन दीज ए ट्रेमेंडियस डिमांड फॉर वेंटिलेटर हैज़ अराइजिंग इन द होल कंट्री। General Motors, the largest car company in the world, starting making ventilators. At the same time, company like Mahindra, Maruti, Reliance are producing ventilators in India. वेंटिलेटर की हिस्ट्री की बात करें तो 1930 के आसपास से इसका यूज़ किया जा रहा है। तब इसे आयरन लंग के नाम से जाना जाता था। तब पोलियो महामारी की वजह से सबसे ज़्यादा जान गई थी। तब इसमें बहुत ही कम फीचर्स थे, लेकिन टाइम के साथ इसमें फीचर्स भी बढ़ गए हैं। स्पेशली आईसीयू में एडमिट पेशेंट को इस मशीन की मदद से सांस दी जाती है और कुछ पेशेंट को लंबे समय तक के लिए वेंटिलेटर की आवश्यकता होती है। तो ऐसे कंडीशन में हम वेंटिलेटर का यूज़ घर पर भी कर सकते हैं। वेंटिलेटर कैन नॉट ट्रीट एनी टाइप ऑफ डिसीज, रादर इट इज़ यूज्ड टू हेल्प द पेशेंट ब्रीथ। दोस्तों, हर व्यक्ति के अंदर जानने की एक्साइटमेंट है आखिर ये वेंटिलेटर होता क्या है और कोविड पेशेंट के लिए इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्यों है। A medical ventilator can be life-saving when a person can't breathe properly and when they can't breathe on their own at all. The demand for ventilator has increased in these corona times. दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं वेंटिलेटर के बारे में। आखिर ये वेंटिलेटर होता क्या है, वेंटिलेटर की हमें कब नीड पड़ती है, वेंटिलेटर वर्क कैसे करता है और यह कोविड पेशेंट के लिए इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्यों है। आई रियली होप आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा। अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बीपीएम मेंटर्स को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को प्रेस करिए और ऑल पर क्लिक कीजिए, जिससे वीडियो के सारे नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और एक भी वीडियो आपसे मिस ना हो। थैंक यू सो मच फॉर लाइक शेयर माई वीडियोज़। दोस्तों, सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाली हूँ वेंटिलेटर होता क्या है। In very simple language, it is a machine that saves the life of the patient who have trouble breathing or are unable to breathe on their own. If the lungs are unable to do their job to illness, the ventilator handles the breathing process. Meanwhile, the doctor makes the lungs वर्क अगेन थ्रू ट्रीटमेंट। दोस्तों, वेंटिलेटर के जरिए से पेशेंट को कृत्रिम रूप से ऑक्सीजन दी जाती है क्योंकि उसका पूरा शरीर आंशिक रूप से ऑक्सीजन नहीं ले पाता है। वेंटिलेटर को रेस्पिरेटरी के नाम से भी जाना जाता है। आपने ऐसे पेशेंट के बारे में सुना होगा और देखा भी होगा जिनको हॉस्पिटल पर वेंटिलेटर पर लिटा दिया गया है। वेंटिलेटर का यूज़ सर्जरी टाइम भी किया जाता है और बहुत ही सीरियस कंडीशन पर पेशेंट को वेंटिलेटर की ज़रूरत पड़ती है। जनरली वेंटिलेटर 2 टाइप्स के होते हैं। फर्स्ट है मैकेनिकल वेंटिलेटर एंड सेकेंड है नॉन इन्वेसिव वेंटिलेटर। हॉस्पिटल में जनरली मैकेनिकल वेंटिलेटर का ही यूज़ किया जाता है। अब सेकेंड पॉइंट मैं बात करने वाली हूँ आपसे कि वेंटिलेटर की हमें ज़रूरत कब पड़ती है। जब लंग्स में इस कदर नुकसान पहुंच जाता है कि शरीर में पर्याप्त ऑक्सीजन नहीं पहुंच पाती है और शरीर में मौजूद CO2 और अदर वेस्ट गैसेस बाहर नहीं निकल पाती है, तब वेंटिलेटर का यूज़ किया जाता है। द वेंटिलेटर इज़ नॉट अ ट्रीटमेंट टू ट्रीट द लंग्स, रादर इट गिव्स द लंग्स टाइम टू रिकवर। नेक्स्ट है हाउ टू वेंटिलेटर वर्क। जब लंग्स काम करना बंद कर देते हैं तो शरीर को पर्याप्त ऑक्सीजन नहीं मिल पाती और ना ही शरीर से CO2 बाहर निकल पाती है। साथ ही लंग्स में लिक्विड बढ़ जाता है। थोड़ी देर में हार्ट भी वर्क करना बंद कर देता है। ऐसी कंडीशन में थोड़ी देर के बाद पेशेंट की डेथ हो जाती है। ऑक्सीजन इज डिलीवर्ड टू द बॉडी थ्रू द वेंटिलेटर। दिस ऑक्सीजन रीचेज द लंग्स वेयर द लिक्विड इज फील्ड ड्यू टू इलनेस। दिस मे साउंड इजी बट इट इज़ अ वेरी कॉम्प्लिकेटेड टास्क। मॉडर्न वेंटिलेटर डिलीवर ऑक्सीजन टू द बॉडी अकॉर्डिंग टू द नीड ऑफ द पेशेंट। वेंटिलेटर को वर्क करने के लिए इलेक्ट्रिसिटी की ज़रूरत होती है। कुछ वेंटिलेटर बैटरी से भी चलते हैं। मेनली हॉस्पिटल में मैकेनिकल वेंटिलेटर का यूज़ होता है और एम्बुलेंस जैसे ट्रांसपोर्ट सिस्टम में भी यूज़ किए जाते हैं।
प्रेशर कंट्रोल वेंटिलेटर को सांस की नली और लंग्स की कोशिकाओं के बीच में इस तरह दबाव बनाते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा ऑक्सीजन पहुंच सके। जैसे ही सही प्रेशर बनता है CO2 बाहर निकलने लगती है, तो इस तरह से वेंटिलेटर की मदद से पेशेंट ब्रीथ लेने लगता है। नेक्स्ट है वाई आर वेंटिलेटर इंपॉर्टेंट फॉर कोविड। दोस्तों, आप सभी अच्छे से जानते हैं कोरोना वायरस सीधे लंग्स पर अटैक करता है, जिसकी वजह से लंग्स सही से वर्क नहीं कर पाते हैं। ऐसे में यह मशीन लंग्स की हेल्प करती है। वेंटिलेटर की वजह से ब्रीथिंग प्रॉब्लम को ठीक किया जा सकता है। अकॉर्डिंग टू द WHO, 18% पेशेंट इन्फेक्टेड विद COVID-19 recover without going to the hospital, but 1 in 6 patients become critical and have difficulty breathing. In such patients, the virus damages the lungs. The lungs are filled with water, which makes it very difficult to breathe. The amount of oxygen in the body start decreasing. Therefore, the ventilator are required. Through this, the amount of oxygen in the patient body is normalized. कोरोना महामारी के बीच में वेंटिलेटर की डिमांड बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, क्योंकि जो काम हमारे लंग्स करते हैं वही काम वेंटिलेटर भी करता है। वेंटिलेटर उन पेशेंट की मदद करता है जो सही से ब्रीथ नहीं कर पाते हैं या जिनके लिए ब्रीथ कर पाना थोड़ा मुश्किल होता है। ऐसे पेशेंट को ही वेंटिलेटर पर रखा जाता है। आई रियली होप आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। आज का वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, और मेरे वीडियोस लाइक एंड शेयर करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। ओके फ्रेंड, वी मीट नेक्स्ट टाइम। टिल दैट एवरीवन, बाय बाय।